हम सबों की खुशकिस्मती है कि उनके पोता जो हैं यहाँ पर सामने बैठे हैं, अली मीनाई। इसलिए पिछली बार ये मुशायरे में आए और किसी ने ये बात मेंशन तक नहीं की कि ये कौन है, तो मैंने सोचा कि इससे पहले कि तुम इंट्रोड्यूस करो, ये अमीर मीनाई के पोता हैं और बेहतरीन शायर, अ ग्रेट पोएट। और बाकी सब पोएट के बारे में हम मतलब ऐसी बात नहीं है, लेकिन पिछली बार हुआ था ये कि अली को सब लोग भूल गए थे ये कौन है, इसीलिए हमको आज इंट्रोड्यूस करना पड़ रहा है। तो एक नज़्म है जो मैंने कहा था इनसे कि आप लोगों ने तो कई बार सुनी है लेकिन अली ने नहीं सुनी थी, तो थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दें कि मेरा घर गंगा के किनारे है इंडिया में, बिहार में। तो वहाँ पर हम लोग रोज़ से चहलकदमी के लिए खाने के बाद जाते थे। वहाँ पे एक छोटा सा मंदिर था। ज़्यादा लंबी बात नहीं करनी, लेकिन आप लोगों को सामने पेश करती हूँ एक नज़्म, काश दरकाश। ख्वाब की किरचियों के ढेर से बचने के लिए तीरगी काटती पहुँची लबे दरिया के करीब। आखिरी सीढ़ी जो गरकाब रहा करती है, बैठ जाती हूँ मैं मंदिर की उसी सीढ़ी पर। अपने पैरों को हिलाते हुए कर देती हूँ लहरों के सफ़र, और फिर सोच में डूबी हुई खो जाती हूँ। यक बैक जर्द सा तूफ़ान उठा, दूर उस पार खुलाओं में कहीं रक़्स आमादा हुए। उड़ते फिरते हुए लफ्ज़ों के फसूल साज हयूलों के कतार, कितनी यादों के नक़ूश एक एक करके नमूदार हुए। चाँद उतर आया सरे आबे रवां, चाँद उतर आया सरे आबे रवां, दूर नज़दीक के बेनाम से अंदेशों में, दर खुले ख्वाबों के अनजानी तमन्नाओं के। फिर हुआ यूँ किसी आहट किसी आवाज़ आई, शाख से आखिरी पत्ता टूटा और वो चाँद उसी पानी में काश दर काश बिखरता हुआ तहलील हुआ। दर खुले ख्वाबों के अनजानी तमन्नाओं के। फिर हुआ यूँ किसी आहट किसी आवाज़ आई, शाख से आखिरी पत्ता टूटा और वो चाँद उसी पानी में काश दर काश बिखरता हुआ तहलील हुआ। बहुत शुक्रिया। अली ने नहीं सुना था तो हमने सोचा कि ज़रूर सुनाएंगे। अच्छा, एक आज के दिन हमको मेरे मंझले भैया बहुत याद आते हैं। जहाँ मुशायरे का नाम सुनते थे तो शेरवानी पहन करके तैयार हो जाते थे सुबह सुबह, तो उनकी याद में मैं एक छोटी सी बहुत छोटी सी नज़्म है। सुनो अतराफ़ में अपने जो इसका ये तिलस्माती अदा, इसका नज़्म का उन्वान है। सुनो अतराफ़ में अपने जो फैली रोशनी महसूस करती हूँ, तो लगता है कि जैसे तुम कहीं पर हो, यहीं पर हो। ये मेरा ख्वाब मत समझो, कहो तो सच कहूँ मैं वाकई, लगता है जैसे तुम कहीं पर हो, यहीं पर हो। किसी चौखट पे चढ़ती एक लचकती शाख पर फूलों की झुरमुट में नेहा फूलों से बढ़कर हो। बढ़ाकर हाथ कोई जिसको छू लेने का खुगर हो, तिलिस्मे रंग से एक छेड़ सी पहरों रहा करती है कुछ ऐसे कि सब कुछ भूल जाती हूँ। अचानक ख्वाब से मैं जागती हूँ और मुड़ कर देखती हूँ, एक सन्नाटे का आलम है, खुले मैदान में साकिब खड़ी हूँ मैं। अच्छा, एक और नज़्म सुना देते हैं, आज नज़्म का मौसम है। अच्छा, नज़्म पेश करूँगी। नज़्म का उन्वान है रफ़ीक़ सफ़र। मैं सुरमई शाम के धुंधलके में खुलते साहिल पे अपने पाँव पसारे बैठी थी एक अकेली, कि अच्छा लगता है रेत परियों अकेले बैठे हुए भटकना मुझे ख़यालों की वादियों में। करीब के एक पेड़ की पत्तियों के झुरमुट से उड़ता उड़ता पुराने मकतूब सा वो पत्ता करीब आया, रुका, मुअल्लक़ रहा वो जैसे एक आध लम्हा में धज्जी धज्जी सी अपना चेहरा छुपाए ख्वाबों की ओढ़नी में उस आने वाले के रूबरू थी। मैं जानती थी ये भूला भटका हुआ मुसाफिर
मैं जानती थी ये भूला भटका हुआ मुसाफिर जो लम्हा भर को रुका है शशदर सा, फिर पलटकर हवा के रास्ते पे उड़ता जाएगा दूरियों तक। मगर वो मुझको ही तक रहा था, मगर वो मुझको ही तक रहा था। अजब समा था कि एक तारे नज़र से बसता हम एक दूजे को तक रहे थे। वो मेरे अंदर के खल्फ इशारों से बेखबर था। मैं जागे लम्हों में क्या कैद थी और आंखें मूंदे लहू लहू थी कि एक झोंका बहार का हौले हौले आया। लहर ने चुपके से पाँव चूमे, मैं जाग उठी, चली तो देखा अजीब मंजर। मैं रेगे साहिल पे चल रही थी, अब पुराने मकतूब सा वो पत्ता मेरे दुपट्टे का कोना थामे नदी के सीने पे बह रहा। बहुत शुक्रिया। कितना मिनट मेरा बाकी ये गज़ल है मीर हसन की कि मुझको आशिक़ कह के उसके रूबरू मत कीजियो, दोस्त ना अगर दोस्त हो ऐसा कभू मत कीजियो। उसी ज़मीन में चंद अशार पेश करते हैं कि कोई उम्मीद अब बहारों से कभू मत कीजियो, और फसले गुल की आरज़ू में दिल लहू मत कीजियो। और ज़िंदगी भर की यही पूंजी है मेरी चारागर, ज़िंदगी भर की यही पूंजी है मेरी चारागर। ज़ख्म दिल पे फाहा मत रखियो, रफू मत कीजियो। और दर्द के रंगी खिलौने लेके दिल बहलाइयो, और दर्द देने वालों से शिकवा कभू मत कीजियो। दर्द के रंगी खिलौने लेके दिल बहलाइयो, और दर्द देने वालों से शिकवा कभू मत कीजियो। और मेरी ज़ख्मी उंगलियों को देख कर बोली सबा, मेरी ज़ख्मी उंगलियों को देख कर बोली सबा, अब चमन में रंग बू की आरज़ू मत कीजिए। मेरी ज़ख्मी उंगलियों को देख कर बोली सबा, अब चमन में रंग बू की आरज़ू मत कीजिए। और देखते रहियो मेरी आँखों में आंसू दोस्तों। ये शेर सुनिएगा कि देखते रहियो मेरी आँखों में आंसू दोस्तों, पुरसिश अहवाल की कोशिश कभी मत कीजिए। देखते रहियो मेरी आँखों में आंसू दोस्तों, पुरसिश अहवाल की कोशिश कभी मत कीजिए। और अब स्वयंवर तो नहीं होगा मगर रख लो ये हार, अब स्वयंवर तो नहीं होगा मगर रख लो ये हार। बस तमाशा देखियो ज़ेबे गुलू मत कीजिए। और अपने चेहरे की बचाना चाहो सच्चाई अगर, अपने चेहरे की बचाना चाहो सच्चाई अगर, आजकल के आईने के रूबरू मत कीजिए। और आरज़ू मत रखियो ये अच्छा है ऐ अंजुम मगर, आरज़ू मत रखियो ये अच्छा है ऐ अंजुम मगर, आरज़ू रखियो तो तरके आरज़ू मत कीजिए। बहुत फिर बहुत शुक्रिया आपका। भैया कुछ नहीं किया एक गज़ल सुन लीजिए आप लोग। ये आखिरी गज़ल है हैं? बहुत शुक्रिया। चलिए ठीक है, मिल जाए। तो किसी ने फरमाइश की कि तरन्नुम से सुना दो, आपने सुना दो।
साज के मौजों पे, साज के मौजों पे नगमों की सवारी मैं थी, और भैरवी बन के लबे सुबह पे जारी मैं थी। मैं जो रोती थी मेरा चेहरा निखर जाता था, आंसुओं के लिए फूलों की क्यारी मैं थी, आंसुओं से। बहुत शुक्रिया। जान देना तो बड़ी चीज़ है, दिल भी ना दिया, जान देना तो बड़ी चीज़ है, दिल भी ना दिया। तू तो कहता था तुझे जान से प्यारी मैं थी, तू तो कहता था। और गीत बन जाती कभी और कभी आंसू बनती, कभी होठों से कभी आँखों से जारी मैं थी। शुक्रिया। और तूने कुछ कदर न की ये तेरा नुकसान न हुआ, तेरे गुलशन के लिए फसले बहारी मैं थी। और ये शेर है कि मुझसे देखा ना गया तेरा परेशान होना, इश्क की बाजी समझ बूझ के हारी मैं थी। और वो जो अंजुम की है बर्बादी का किस्सा मशहूर, हाय वो शाम